Dear students of class 5, subject science, chapter 3. In chapter 3, we are going to learn about animals world. Part 1. Animals habitat. In this chapter, there are 5 main habitats on the earth. First one is forest, second one is desert, third one is polar region, fourth one is ocean, और fifth one is fresh water. The earth is a home of all living beings, like other living beings. Many kinds of animals live on the earth. बहुत तरह के जानवर पृथ्वी पर रहते हैं. Some of them live on land. कुछ जमीन पर रहते हैं. Some live in water. कुछ पानी में रहते हैं. And some live in air. कुछ हवा में भी भ्रमण करते हैं, रहते हैं. Some animals live on tree. कुछ पेड़ों पर रहते हैं. They are very diverse in nature. प्रकृति में वह विभिन्न रूपों में निवास करते हैं. एनिमल्स हैबिटेट, द नेचुरल सराउंडिंग इन विच एन एनिमल्स लिव इज कॉल्ड इट्स हैबिटेट. हैबिटेट क्या है? वह प्रकृति वातावरण है जिसमें वे जानवर निवास करते हैं. देयर आर 5 मेन हैबिटेट्स ऑन द अर्थ: द फॉरेस्ट, डिजर्ट, पोलर रीजन, ओशियन एंड फ्रेश वाटर. इनमें उनका निवास स्थान होता है, इन पांचों में. तो फर्स्ट वन इज फॉरेस्ट. ए फॉरेस्ट इज ए वास्ट एरिया दैट इज कवर्ड बाय प्लांट्स एंड ट्री. पेड़ पौधों से घिरा हुआ बहुत बड़ा क्षेत्र जो होता है, उसमें बहुत ज्यादा से जानवर रहते हैं, निवास करते हैं. फॉरेस्ट प्रोवाइड शेल्टर टू ए लार्ज वेराइटी ऑफ एनिमल्स. विभिन्न वेराइटी के एनिमल्स उसमें रहते हैं. एनिमल्स सच एज लायन, टाइगर, बियर एंड बैट लिव इन केव. ये केव में रहते हैं, गुफाओं में रहते हैं. लायन, टाइगर और बियर गुफाओं में रहते हैं. और एनिमल्स सच एज मंकीज एंड बर्ड्स लिव ऑन ट्री. बंदर और पंछी, चिड़िया, ये पेड़ों पर रहते हैं. रैबिट, स्नेक, रैट्स एंड अर्थवर्म लिव इनसाइड बोरोज. और खरगोश, सांप और चूहे, ये जमीन के अर्थवर्म जमीन के अंदर बोरो बनाकर, यानी कि छेद बना करके उसमें रहते हैं. इनसाइड बोरोज स्मॉल एनिमल्स एंड इंसेक्ट आर आल्सो फाउंड इन ए फॉरेस्ट. और इसके अलावा छोटे जानवर भी जंगल में पाए जाते हैं. सेकेंड एनिमल्स हैबिटेट में डिजर्ट. ए डिजर्ट इज ए सैंडी एंड ड्राई रीजन विच रिसीव वेरी लिटिल रेनफॉल. रेगिस्तान क्या है? सूखा प्रदेश है, वहाँ वर्षा बहुत कम होती है. इट इज यूजुअली हॉट ड्यूरिंग द डे एंड कोल्ड एट नाइट. रातें ठंडी होती है और दिन इतनी गर्म होती है यह असहनीय हो जाता है. ड्यू टू दिस रीजन द एनिमल्स फाउंड हियर हैव स्पेशल फीचर्स that help them to live in such harsh conditions. इस कठिन परिस्थिति में रहने के लिए उसमें कुछ अनुकूलता होती है. Some desert animals have a thick skin to avoid water loss through sweat. पसीना से ज्यादा पानी न बहे, इसके लिए उनके चमड़े जो होते हैं काफी चौड़े और मोटे होते हैं. Some others hide in their burrows to escape the heat. और कुछ गर्मी से बचने के लिए जमीन के अंदर छेद में जाकर के रहते हैं. Some examples of desert animal are camel, scorpion and tortoise. These are the desert tortoise. ये जमीन के अंदर रेगिस्तान में बालू के नीचे अपना घर बनाकर रहते हैं. So that's all for yesterday. Next we learn next day. Thank you.